आप सभी का हमारे चैनल में दिल से स्वागत है। आज हम जाने वाले हैं महाराष्ट्र के अहमदनगर में स्थित एक ऐतिहासिक किला पर, जहां इतिहास के रोमांचक और प्राकृतिक सुंदरता का अद्भुत संगम देखने को मिलता है। इस किले का नाम है पट्टा किला, जो विश्रामगढ़ के नाम से जाना जाता है। अगर आपको ट्रैकिंग, इतिहास और शानदार पहाड़ों के नज़ारे पसंद है तो यह वीडियो आपके लिए है और आप यह वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, हमारा सफर शुरू हो चुका है। जैसे जैसे चारों तरफ फैली हरियाली, पहाड़ और घुमावदार सड़कों के यह सफर और खूबसूरत बना देती है। बरसात के समय में यहाँ का नज़ारा किसी जन्नत से कम नहीं है। अब हम इस ट्रैक को शुरू कर रहे हैं। शुरुआत में रास्ता थोड़ा आसान लगता है, लेकिन जैसे जैसे ऊपर चढ़ते हैं तो ट्रैक थोड़ा चुनौतीपूर्ण हो जाता है। रास्ते में ठंडी ठंडी हवा, पंछियों की आवाज, खूबसूरत घाटियां मन को पूरी तरह प्रकृति से जोड़ देता है। दोस्तों, पट्टा किला केवल ट्रैकिंग स्पॉट नहीं, बल्कि मराठा इतिहास का महत्वपूर्ण हिस्सा है। कहा जाता है छत्रपति शिवाजी महाराज ने यहाँ कुछ समय तक विश्राम किया था। इसी कारण इस किले का नाम विश्रामगढ़ भी कहा जाता है। वाह, आखिरकार हम किले की चोटी पर पहुंच चुके हैं। ऊपर से दिखाई देने वाला दृश्य सचमुच अद्भुत है। चारों तरफ बादल, हरे भरे पहाड़ और दूर दूर तक फैली घाटियां इस पल को यादगार बना देती हैं। यदि आप फोटोग्राफी या ड्रोन शॉट्स के शौकीन हैं, तो यह जगह आपके लिए स्वर्ग से कम नहीं है। किले पर आपको प्राचीन दरवाजे, चट्टानें को काटकर बनाई गई पानी की टंकियां, पुराने अवशेष और कई ऐतिहासिक संरचनाएं देखने को मिलता है। दोस्तों, पट्टा किला सिर्फ एक ट्रैक नहीं, बल्कि इतिहास, प्राकृतिक और रोमांच का शानदार अनुभव है। अगर आपको वीकेंड पर किसी शांत और खूबसूरत जगह की तलाश है, तो एक बार यहाँ जरूर आइए। दोस्तों, मेरे लिए यह सफर सिर्फ एक ट्रैक नहीं था। यह इतिहास को महसूस करने वाली, प्रकृति के बीच समय बिताने और खुद को साथ कुछ पल शांत बिताने का अनुभव था। आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें ऐसे ही नए और शानदार वीडियो बनाने की प्रेरणा देती। मिलते हैं अगले रोमांचक सफर में एक नई मंजिल और एक नई कहानी के साथ। हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।